शुभोदय बच्चों, मेरा नाम काव्य श्री है। मैं MGPAP BC डबल जोर स्कूल वेमुलदेवी में काम कर रही हूँ। आशा करती हूँ कि आप सभी का स्वास्थ्य ठीक है और इस कोरोना समय में आप बाहर घूमना बंद कर दीजिए, घर में ही रहिए, स्वस्थ रहिए, अपने स्वास्थ्य पर ध्यान रखिए और सीखते ही रहिए। तो पिछले कक्षाओं में हम भाषा, भाषा के वेग, भाग और शब्द के भेद के बारे में बातचीत किया है। शब्द को दो भागों में बांट दिया है, राइट। तो क्या है शब्द के भेद, क्या है दो भागों में बांट दिया है हम शब्द को, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकारी शब्द में हमको चार भाग आते हैं, आपको याद है? आपको याद है तो आप भी मेरे साथ बोलिए। विकारी शब्द के चार भाग है कि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। पिछले वीडियोस में हम संज्ञा सर्वनाम के बारे में बताया था, आप भी सुना है। और संज्ञा का अर्थ क्या होता है, संज्ञा की परिभाषा आपको याद है? किसी एक विशेष व्यक्ति, वस्तु, प्राणी, स्थान आदि का नाम बताने वाले शब्द को हम संज्ञा कहते हैं। और सर्वनाम संज्ञा के बदले उसके स्थान पर जिस शब्द, जिन शब्दों का हम प्रयोग किया जाता है उसको हम सर्वनाम कहते हैं। अब अगले टॉपिक है विशेषण। विशेषण को जानने से पहले आप संज्ञा और सर्वनाम के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करना है, नहीं तो आप विशेषण को जानना थोड़ा सा मुश्किल होता है। आप मेरे पिछले वीडियोस को नए देखते हैं तो एक बार देखिए संज्ञा और सर्वनाम के बारे में। अब हम टॉपिक में जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको एक उदाहरण दिया था ना, इस उदाहरण को आप ध्यान से देखिए और पढ़िए। मोर सुंदर है, उदाहरण को ध्यान से देखिए। मोर सुंदर है, मोर मीन्स पीकॉक, राइट। मोर एंड इंडी नेमल। सो नाम बताने वाले शब्द को हम व्याकरण की दृष्टि से इसको किसके अंतर्गत रखते हैं, मोर ने मन व्याकरण दृष्टि से चूसुकुंटे గనుక నేమ్ కాబట్టి దాన్ని మనం దేని కింద ట్రీట్ చేస్తాం, సంజ్ఞ కింద ట్రీట్ చేస్తామా, సర్వనామం కింద ట్రీట్ చేస్తామా? ఇట్స్ వెరీ గుడ్, ఇది నేమ్ కాబట్టి సంజ్ఞ కింద మనం ట్రీట్ చేస్తాం, మోర్ అనేది సంజ్ఞ। సో మోర్ కైసే హై, ఎలా ఉందంట, ఆ పీకాక్ ఎలా ఉందంట, సుందర్ హై, సుందర్ మీన్స్ బ్యూటిఫుల్, మోర్ సుందర్ హై। సో పీకాక్ ఎలా ఉందో మనకి చెప్తున్నారు అన్నమాట అక్కడ। సో నాట్ ఓన్లీ సంజ్ఞ, సంజ్ఞనే కాదు సర్వనామం గురించి కూడా, సంజ్ఞ ఆర్ సర్వనామం కి విశేషత బతాయే జానే వాలే శబ్ద్ కు హమ్ విశేషణ్ కహతే హై। సంజ్ఞ ఆర్ సర్వనామం కి విశేషత బతాయే వాలే శబ్ద్ కు హమ్ క్యా కహతే హై, విశేషణ్ కహతే హై। నౌన్ ప్రొనౌన్ గురించి డిస్క్రైబ్ చేసే దాన్ని మనం అడ్జెక్టివ్ అంటాం, ఇన్ ఇంగ్లీష్ వి కాల్ ఇట్ యాస్ అడ్జెక్టివ్। విశేషణ్ని ఇంగ్లీష్ లో మనం అడ్జెక్టివ్ అంటాం। సో అబ్ చలియే విశేషణ్ కి పరిభాష దేఖేంగే। विशेषण की परिभाषा क्या है, जिस शब्द से संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता का बोध हो उसे विशेषण कहते हैं। ये शब्द अयिते, ये वर्ड अयिते संज्ञा अलावा सर्वनाम యొక్క విశేషతల గురించి చెబుతుందో దాన్ని మనం విశేషణ్ అంటాం। సో ఇక్కడ సంజ్ఞ యొక్క విశేషతను చెప్పేది వర్డ్ ఏంటి, చెప్పేటువంటి వర్డ్ ఏంటి, సంజ్ఞ కే బారే మే బతాయే జానే వాలే శబ్ద్ క్యా హై ఇస్ వాక్యమే, సుందర్, రైట్। సో సుందర్ అనే వర్డ్ ఇక్కడ మనకి సంజ్ఞ గురించి డిస్క్రైబ్ చేస్తుంది, సంజ్ఞ కే బారే మే డిస్క్రైబ్ కర్ రహే హై, ఇస్లియే సుందర్ అనే వర్డ్ ఏమవుతుంది ఇక్కడ మనకి ఇప్పుడు, ఎస్ వెరీ గుడ్, విశేషణ అవుతుంది, ఇస్ వాక్యమే సుందర్ విశేషణ్ హోతే హై। శుద్ధమైన కదా విశేషణ్ అంటే ఏంటి అనేది। సో పరిభాష, పరిభాష సీక్నా జరూరీ హై, అబ్ చాహతే హై తో ఇస్ పరిభాష కో అప్నే కితాబో మే కాపీ కర్కే పడియే। అబ్ హమ్ విశేషణ్ కే భేద, దాని యొక్క టైప్స్ చూద్దాం, విశేషణంలో ఉన్నటువంటి టైప్స్ చూద్దాం। సో అడ్జెక్టివ్ లో, సో విశేషణ్ కో చార్ భాగో మే బాంట్ దియా హై, ఇత్నే భాగో మే బాంట్ దియా హై, చార్ భాగ్, వో క్యా క్యా హై, గుణవాచక విశేషణ్, సంఖ్యావాచక విశేషణ్, పరిమాణవాచక విశేషణ్ ఔర్ సర్వనామిక విశేషణ్, ఇత్నే భేద హై, చార్ భేద హై। ఔర్ ఏక్ బార్ బోలియే, గుణవాచక, సంఖ్యావాచక, పరిమాణవాచక ఔర్ సర్వనామిక। అబ్ హమ్ గుణవాచక विशेषण के बारे में देखेंगे। गुणवाचक विशेषण का अर्थ है किसी शब्द संज्ञा सर्वनाम की गुण, दोष, रूप, रंग, आकार, स्वाद, अवस्था आदि के बारे में बताते हैं। सो संज्ञा लेदा सर्वनाम యొక్క గుణ గాని దాని యొక్క గుడ్ గాని, ఆటోమేటిక్ గుడ్ అనేది మనకి ట్రీట్ చేయకూడదు, బ్యాడ్ ని కూడా మనం కన్సిడర్ చేసుకోవాలి। सो सीता शी इज अ गुड गर्ल अंजेप्ते गुड अनेदि दानि शी के एडजेक्टिव अवुतुंदि, गुड अनेदि अक्कड एडजेक्टिव अवुतुंदि, अला काकुंडा शी इज अ बैड गर्ल
సో బ్యాడ్ అని కూడా మనం అక్కడ యాడ్జెక్టివ్ కింద తీసుకోవాలన్నమాట, ట్రీట్ చేయాలి. సో బ్యాడ్ అంటే నెగిటివ్ గా చెప్తున్నాం కదా, సో అది దాని విశేషత ఎలా అవుతుందని మీరు దాన్ని నెగ్లెక్ట్ చేయకూడదు. హమ్ యహా గున్ ఔర్ దోష్ దోనం కో హీ స్వీకార్ కర్నా. సంజ్ఞ లేదా సర్వనామం యొక్క గున్ గాని దోష్ గాని रूप रंग आकार स्वाद अवस्था आदि के बारे में बताए जाने वाले शब्द को हम गुणवाचक विशेषण कहते हैं। अब गुणवाचक विशेषण को आप पहचानने के लिए मैं आपको अब एक छोटा सा टिप बताते हूँ, कचिना टिप्पणी चुपता हूँ, इसकी सहायता से आप गुणवाचक विशेषण को वाक्य में बहुत आसानी से पहचान सकते हैं। गुणवाचक विशेषण में फाइंड आउट चेयरकटे संघ तो कैसे कैसा లేదా కైసే కైసా లేదా కైసే అనేటువంటి ప్రశ్నలు వేసుకుంటే కనుక సంజ్ఞకే పాస్ జాకర్ కైసా యా కైసే ప్రశ్న పూచ్తే హై తో ఆప్కో జో ఉత్తర్ మిల్తా హై ఉస్ ఉత్తర్ కో హమ్ గుణవాచక విశేషణ కే అంతర్గత లేతే హై. మీకు ఆన్సర్ వస్తే కనుక అది గుణవాచక విశేషణ అవుతుంది. కౌన్సా ప్రశ్న పూచ్నా హై, కైసా యా కైసే. అబ్ యహాన్ దేఖియే మోర్ సుందర్ హై, సో సంజ్ఞ క్యా హై మోర్, సో మోర్ కే పాస్ జాకర్ హమ్ कौन सा प्रश्न करना है, कैसा या कैसे. कैसा अंत सिंगल क्यूज चेस्तम, कैसे अंटे प्लूरल क्यूज चेस्तम. सो मोर कैसा है, आपको उत्तर मिला है कैसा है मोर, सुंदर है. सो उस उत्तर को हम गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत लेते हैं. कैसा कैसे ना प्रश्न वेसन आंसर वस्ते गुणवाचक विशेषण के अंदर ट्रीट चाहिए. सो अब और अधिक उदाहरण देखेंगे. गुणवाचक विशेषण के उदाहरण ये है कि अच्छा, बुरा, मीठा, कड़वा, ऊंचा, लंबा आदि चाला वस्ते मन की. सो आदि मीन्स एक्सेट्रा. सो अब यह मैं आपको तीन उदाहरण दिया ना, इस तीन उदाहरण में आप विशेषण को पहचान सकिए. इतनी एग्जाम्पल्स विशेषण एंटी अनेदि फाइंड आउट चेयगलरा. अब मेरे क्लास सुना है ना आप अब तक. सो विशेषण को फाइंड आउट करिए. सबसे पहले हम वाक्य को ध्यान से पढ़ना है. पढ़िए इस वाक्य को. सीता सुंदर लड़की है. सीता सुंदर लड़की है. सो सीता सुंदर लड़की है. इस वाक्य में सबसे पहले हम संज्ञा या सर्वनाम को ढूंढना है. विशेषण को पहचानने के लिए हम संज्ञा या सर्वनाम को ढूंढना है वाक्य में, क्योंकि उस संज्ञा या सर्वनाम के बारे में बताए जाने वाले शब्द को ही हम विशेषण कहते हैं, राइट. सो इस वाक्य में संज्ञा क्या है, संज्ञा एंटी वाक्य में लो एस वेरी गुड सीता. सो सीता अनेदि इक्कड संज्ञा नाउन. सो सीता एला उंदनि चेप्तुन्नारु मनकि, అందంగా ఉంది అని చెప్తున్నారు. సుందర్ లడ్కీ హై. సో అప్పుడు విశేషణం ఏమవుతుంది, సుందర్ అనేది విశేషణం అవుతుంది. సెకండ్ వన్, సెకండ్ సెంటెన్స్, దూసరే వాక్యం, రామ్ దయాలు ఆద్మీ హై. రామ్ దయాలు ఆద్మీ హై. ఇస్ వాక్యమే సంజ్ఞ క్యా హై, రామ్. సో రామ్ ఎలాంటి వాడు చెప్తుంది మనకి ఇక్కడ, ఏ వర్డ్ చెప్తుంది రామ్ గురించి డిస్క్రైబ్ చేసేటటువంటి వర్డ్ ఏంటి ఇక్కడ అంటే దయాలు. దయాలు మీన్స్ కైండ్ హార్టెడ్. राम कैसे आदमी है, दयालु आदमी है. सो करेला, नेक्स्ट सेंटेंस चूँगी, करेला कड़वा होता है. सो करेला मीन्स बिटर गॉड. बिटर गॉड ఎలా ఉంటుంది, స్వీట్ గా ఉంటుందా, బిటర్ గాడ్ చేదుగా ఉంటుంది కదా. చేదుని మనకి ఇందులో కడువా అంటాం, తీపిని మీఠి అంటాం. సో కరేలా కడువా హోతా హై, బిటర్ గాడ్స్ అనేవి చాలా చేదుగా ఉంటాయి అని చెప్పి చెప్తున్నారు. సో ఇస్ వాక్య మే సంజ్ఞా క్యా హై, हाँ करेला ही संज्ञा है. एक सब्जी का नाम है, वेजिटेबल नेम कदा. सो करेला अने मन की संज्ञा अवुतुंदि. इस संज्ञा के बारे में क्या बताते हैं वो, आ संज्ञा दाने को टेस्ट गुरिंचि चेप्तुन्नारु इक्कड मन की. सो इक्कड मन चेप्पानु कदा स्वाद, स्वाद के बारे में भी बताते हैं गुणवाचक विशेषण में. सो कड़वा होते हैं, एला उंटुंदंट चेदुगा उंटुंदि. सो इक्कड कड़वा अनेदि एमवुतुंदि, विशेषण किंद वस्तुंदि. आ कड़वा विशेषण के अंतर्गत आते हैं. लेकिन आपको वाक्य में विशेषण को पहचान लिया है, मेरे वाक्य में विशेषण फाइंड आउट चेसर. लेकिन उस विशेषण इस शहर में किसके अंतर्गत आते हैं, इसको पहचानना आपको थोड़ा मुश्किल होता है. इसके लिए मैं आपको एक टिप बताई ना. सो कैसा या कैसे प्रश्न आप संज्ञा से पूछते हैं तो आपको उत्तर मिलते हैं तो इसे गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत लीजिए. सब आइए हम चेक करेंगे एक बार. सीता, सीता कैसे लड़की है, सीता कैसा लड़की है, सुंदर लड़की है. आपको उत्तर मिला है सुंदर. सो सुंदर यहाँ गुणवाचक विशेषण है. और दूसरे वाक्य है राम दयालु आदमी है. राम कैसा आदमी है, आपको उत्तर मिला है कैसा, कैसा आदमी है राम, दयालु आदमी है. सो दयालु गुणवाचक विशेषण है. करेला कड़वा होता है, करेला कैसा होता है, कड़वा होता है.
कैसा या कैसे प्रश्न पूछता है तो आपको उत्तर मिलता है, तो उसको हम गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत लेते हैं। अब मैं आपको और अधिक सारे एग्जाम्पल्स दिखाना चाहती हूँ, इसकी सहायता से आप गुणवाचक विशेषण को अधिक आसानी से पहचान सकते हैं। इसको देखिए, ये क्या है? गुलाब, राइट? इस गुलाब, लाल गुलाब, गुलाब गुलाब ఎలా ఉంది, రోజ్ ఎలా ఉంది, లాల్ రెడ్ రంగ్ రెడ్ కలర్ లో ఉంది ఇక్కడ. సో లాల్ గులాబ్ అన్నప్పుడు ఇక్కడ గులాబ్ అనేది నౌన్ కింద వస్తుంది, రైట్? గులాబ్ రోజ్ అనేది నౌనే కదా. సో నౌన్ ఎలా ఉంది చెప్తుంది మనకి, ఏ వర్డ్ ఆ నౌన్ గురించి డిస్క్రైబ్ చేసేటువంటి వర్డ్ ఏంటి అంటే లాల్. సో గులాబ్ ఎలా ఉంది, రెడ్ గా ఉంది. సో లాల్ అనేది దాని యొక్క విశేషత, ఇస్కి విశేషత హై లాల్. సో ఇస్ వాక్యమే లాల్ గులాబ్ కి విశేషత హై, ఇస్కి రంగ్ బతాతి హై హమ్కు. ఆర్ దూసరే दूसरे चित्र को देखिए, पेड़, पेड़ मीन्स ट्री, चेट्टू, ट्री ఎలా ఉంది, పెద్దగా, సో బడా పేడ్, సో పేడ్ ఇక్కడ సంజ్ఞ. సో ఆ పేడ్ ఎలా ఉందో మనకి చెప్పేటువంటి వర్డ్ ఏంటి అంటే బడా. సో బడా పేడ్, పేడ్ కైసా హై, బడా హై. సో యహ బడా ఇస్కి విశేషణ హై, గుణవాచక విశేషణ హై. ఆ లడ్కీ దేఖియే, ఇస్ లడ్కీ కిత్నీ సుందర్ హై, చూడండి ఎంత అందంగా ఉందో కదా ఈ అమ్మాయి. సో अंदंगा सुंदर लड़की, सो सुंदर इस लड़की की विशेषता है. और औरत, वुमन, सो ये औरत बूढ़ी औरत, ओल्ड वुमन. सो अवस्था అని చెప్పాలి కదా ఇందాక మీకు. సో ఈ అవస్థ ఈడ స్టేజ్ లో ఉంది అంటే మనకి ఇక్కడ ఓల్డ్ స్టేజ్ లోకి వెళ్ళింది అన్నమాట. సో యంగ్, ఈడైతే యంగ్ లో ఉంది, ఈడ ఓల్డ్ లో ఉంది. సో యంగ్ వుమెన్, ఓల్డ్ వుమెన్. సో యంగ్ ఓల్డ్ అనేవి వాటి వాళ్ళ యొక్క విశేషతలు అవుతాయి, అక్కడ విశేషణ కి అంతర్గత ఆతే హై. యహ బూఢ़ी की विशेषता है, इस औरत की विशेषता है. और मोर, ये मोर कैसा है, सुंदर है. सो सुंदर इस मोर की विशेषता है. सो इस वाक्य में सुंदर विशेषण है. और इस लड़की के बाल देखिए कितने लंबे है ना. हाँ, बाल, बाल अनेक मन की संज्ञा, बाल मीन्स है. सो है बाल अनेक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं. और इसके बाल के बारे में बताए जाने वाले शब्द है लंबे. वो बाल कैसे है, लंबे है. सो लंबे बाल की विशेषता है. और हाथी, हाथी मीन्स एलिफेंट. हाथी कैसा है, ఎలా ఉంది, हाथी काला है, నల్లగా ఉంది. सो काला इस हाथी की विशेषता है. इस वाक्य में अब आपको एक आपको पहचानना बहुत आसान है इस एग्जांपल्स को देखते हैं तो, क्योंकि विशेषण को पहचानना आसान है. ये कभी भी संज्ञा के पहले ही आते हैं और कुछ समय बाद में ही आते हैं, लेकिन संज्ञा या सर्वनाम के बारे में बताते हैं. अब इस चित्र को देखते हैं तो आपको अर्थमये उंटुंदि विशेषण एला फाइंड आउट चेयालनि चेप्पेसि. सो ये सब गुणवाचक विशेषण के उदाहरण है. सो अब हम गुणवाचक विशेषण के बारे में कम्प्लीट बताया था, अब भी इसके बारे में अधिक जानकारी प्राप्त हुआ है. और अगले वीडियो में मैं आपको संख्यावाचक और परिमाणवाचक और सार्वनामिक विशेषण के बारे में बताती हूँ. आपको ये नोट्स चाहते हैं तो आपकी किताब में नोट कर दीजिए. सो तीन भाग कंप्लीट हुआ है ना विशेषण में. अब चौथा वर्ण है सार्वनामिक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण. सो नाम में यही हुआ है, सार्वनामिक यानी सर्वनाम. सो यहाँ विशेषण सर्वनाम विशेषण को काम करते हैं, इसलिए इसको हम सर्वनामिक विशेषण कहा. जो सर्वनाम, उदाहरण परिभाषा देखिए, जो सर्वनाम शब्द, जो सर्वनाम शब्द संज्ञा शब्दों से पहले आकर विशेषण के काम करते हैं. जो सर्वनाम शब्द, सर्वनाम शब्द मीन्स सर्वनाम से, सर्वनाम अलग चपंड अक्सर प्रनाउंस में चपंड यह वह ये वे कहते सर्वनाम. सो आ सर्वनाम शब्द, ये सर्वनाम शब्द संज्ञा शब्दों से पहले, संज्ञा करना मुंदी संज्ञा दाने को विशेषता में चपता है अन्ट, संज्ञा की विशेषता यहाँ सर्वनाम बोलते हैं, इसलिए इसको सर्वनामिक विशेषण कहा है. उदाहरण देखिए, यह मेरा घर है, यह घर मेरा है. दोनों एग्जाम्पल स्टूडेंट अक्सर ही, डोंट बी कंफ्यूज, लिसन प्रॉपरली, ध्यान से सुनिए. यह मेरा घर है, यह घर मेरा है. सो दोनों में यह कड़ा यह वचुंदी, कड़ा यह वचुंदी, सेम सेंटेंस एंड जंबल द वर्ड्स, जस्ट वर्ड्स मात्र में जंबल जैसे ना ट्री टू. सो इस वाक्य में यह यहाँ आया है और यहाँ भी आया है. सो इंदुलो उन्ने यह ने नेनु सर्वनाम अंटुन्नानु, इंदुलो उन्ने यह ने मात्र नेनु सार्वनामिक विशेषण अनि चेप्पि ट्रीट चेस्तुन्नानु. क्यों ऐसा,
क्योंकि यहाँ संज्ञा की विशेषता नहीं बताते हैं यह शब्द संज्ञा की विशेषता मन की इकड़े चपटे सो यह मेरा घर है इध ना इन यह मेरा घर है यह घर मेरा है इकड़े चूँ सारणा विशेषण इकने संज्ञ कना मुंदी मुंवे अगर तन कंफर्म ऐसी यह घर मेरा है इनदी सो इनदी अभी सो संज्ञा से पहले आकर संज्ञा की विशेषता बताते हैं ना यहाँ सर्वनाम सर्वनाम विशेषण का काम कर रहे हैं यह इसलिए इस यह को हम सर्वनामिक विशेषण बताया है दूसरे एग्जाम्पल यह मेरी पुस्तक है इधर ना पुस्तकम यह पुस्तक मेरी है ये पुस्तक नादी यह देखिए यह ने संज्ञ मुंदा कदा सो यह देखिए यह ने संज्ञ मुंदिंद कदा अवना पुस्तक मुदे वे कदा संज्ञा से पहले आते हैं चपाने कदा संज्ञा से पहले आकर क्या करते हैं संज्ञा की विशेषता बताते हैं इसलिए यह ने दिखा सर्वनामिक विशेषण यह ने दी सर्वनाम नेक्स्ट यह कोट मेरा है ये कोट नादी सो कोट इज अ नाउन सो संज्ञा किससे पहले आकर इसकी विशेषता बताते हैं बहुत आसान सब पहचान सकते हैं ओके सर्वनामिक विशेषण के बारे में भी आप अधिक जानकारी हासिल किया है और एक बार मैं विशेषण और विशेषण के भेद के बारे में बोलती हूँ विशेषण का परिभाषा होता है कि संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द को हम विशेषण कहते हैं और विशेषण में चार भाग होते हैं गुणवाचक विशेषण संख्यावाचक विशेषण परिमाणवाचक विशेषण और सार्वनामिक विशेषण गुणवाचक विशेषण में मैं आपको बहुत सारे एग्जांपल्स दिखाकर आपको बताई हूँ गुणवाचक विशेषण में गुण दोष रंग रूप आकार स्वाद ये सब इसके अंतर्गत आते हैं और गुणवाचक विशेषण को हम पहचानने के लिए संज्ञा के साथ खैसा या खैसे प्रश्न पूछते हैं तो हमको उत्तर मिलते हैं तो उत्तर गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत आते हैं और संख्यावाचक विशेषण में हम कितने प्रश्न पूछते हैं तो हमको उत्तर मिलते हैं और संख्या को भी संज्ञा को भी हम ध्यान से देखना है परिमाणवाचक और संख्यावाचक में आप कंफ्यूज होते हैं इसलिए सबसे पहले आप वाक्य में संज्ञा को देखना है संज्ञा को हम गिन कर सकते हैं तो संख्यावाचक विशेषण के अंतर्गत आते हैं इसको हम मत गिन सकते हैं इसको हम माप तौल कर सकते हैं तब वो परिमाणवाचक विशेषण के अंतर्गत आते हैं और संख्यावाचक में निश्चित अनिश्चित होते हैं और परिमाणवाचक में भी निश्चित और अनिश्चित होते हैं इसके बारे में भी मैं आपको डिटेल से वीडियोस में बताया था कोई डाउट्स है तो उस वीडियोस को और एक बार देखिए ध्यान से सुनिए आप समझ सकते हैं और चौथा वन है सार्वनामिक विशेषण जो सर्वनाम शब्द संज्ञा शब्द से पहले आकर विशेषण का काम करते हैं इसके उसको हम यह सर्वनाम विशेषण का काम कर रहे हैं इसलिए इसको सार्वनामिक विशेषण कहा गया है ना बच्चों आपको इस विशेषण के टॉपिक में कोई शंकाएं उत्पन्न होते हैं तो कोई डाउट्स आते हैं तो आप जरूर मुझे कॉल कर सकते हैं व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं मैं आपके डाउट्स क्लैरिफाई करने के लिए तैयार हूँ धन्यवाद। हाँ बच्चों अब हम गुणवाचक विशेषण के बारे में कंप्लीट किया है ना अब देखेंगे संख्यावाचक विशेषण के बारे में सो संख्यावाचक विशेषण नाम में युवा है संख्या मीन्स नंबर सो जो शब्द संज्ञा की संख्या का बोध हो उसे हम संख्यावाचक विशेषण कहते हैं ये शब्द ये बड़े मन की संज्ञा ओक संख्या क्लारिटी को कन्फर्म का चुप्तुंदो उसको हम संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। संख्यावाचक विशेषण में दो भाग हैं निश्चित संख्यावाचक और अनिश्चित संख्यावाचक निश्चित संख्यावाचक के बारे में देखेंगे यह आपको एग्जाम्पल्स देखिए आम संज्ञा है राइट सो संज्ञा एन आम मैंगोस उन्नाई मन की चुप्तुंदो टू मैंगोस एक दो एक बार गिन करिए मैंगोस को वन टू दो सो दो आम आम यानी संज्ञा की संख्या को बताने वाले शब्द को ही हम संख्यावाचक विशेषण कहते हैं राइट लेकिन यह पर्टिकुलरली हमको संख्या दिया है इसलिए इसको निश्चित संख्यावाचक विशेषण के अंतर्गत लेते हैं। और पेड़ कितने पेड़ हैं तीन पेड़ संज्ञा की संख्या बताने वाले शब्द है तीन सुनिश्चित संख्या है इसलिए निश्चित संख्यावाचक विशेषण है। और आइसक्रीम ये बहुत पसंद है आपको आइसक्रीम का ना लेकिन इस समय में आप आइसक्रीम से कोल्ड आइटम्स लेना बंद कर दीजिए आपके स्वास्थ्य पर थोड़ा सा ध्यान रखिए जिंजर लेमन टी ऐसे पानी पी लीजिए ऐसा पदार्थों को अवॉइड कर दीजिए। सो आइसक्रीम कितने आइसक्रीम है यहाँ चार आइसक्रीम एक दो तीन चार सो आइसक्रीम नाउन संज्ञा कितने हैं चार है निश्चित रूप से हमको संख्या है
से निश्चित संख्यावाचक है और अनिश्चित संख्यावाचक की यह गुलाब चित्र बच्चे लोग इवेंटी नाउंस कदम की ये सब संज्ञाएं हैं। सो संज्ञा की संख्या बताते हैं तो निश्चित संख्या, लेकिन संज्ञा की संख्या के बारे में हम पर्टिकुलरली नहीं देते हैं तो अनिश्चित संख्यावाचक। सिंपल से पर्टिकुलर का मानी कि नंबर अनेक हम इवेलेबल गुलाब रोज गुलाब तो है लेकिन कितने गुलाब है हमको नहीं पता। कुछ गुलाब थोड़े चित्र सारे बच्चे बहुत लोग। सो संज्ञा के आगे निश्चित रूप से संख्या नहीं होते हैं तो अनिश्चित संख्यावाचक के अंतर्गत लीजिए। संज्ञा के आगे निश्चित रूप से संख्या होते हैं तो निश्चित संख्यावाचक के अंतर्गत लीजिए। अब हम देखेंगे परिमाणवाचक विशेषण। संख्यावाचक और परिमाणवाचक दोनों एक जैसे होते हैं, इसको पहचानना आपको थोड़ा मुश्किल होता है लेकिन आप एक क्लास कॉन्सेंट्रेट करके देखते हैं तो बहुत आसानी से पहचान सकते हैं। देखिए परिमाणवाचक में भी दो भाग होते हैं, निश्चित परिमाणवाचक और अनिश्चित परिमाणवाचक। सो यहाँ वाक्यों को ध्यान से देखिए, एग्जाम्पल्स को ध्यान से देखिए। एक किलो चावल, 20 मीटर कपड़ा, 10 लीटर दूध, यहाँ भी संख्या है हमको, एक 20 10 ये भी संख्या है ना, और यहाँ भी संख्या है 2 3 4, इकड़ा नंबर सुना है इकड़ा नंबर सुना है, लेकिन आप कैसे पहचान सकते हैं ये संज्ञा संख्यावाचक के अंतर्गत आते हैं, ये नंबर संख्यावाचक के अंतर्गत लेना है और ये नंबर ये संख्या परिमाणवाचक के अंतर्गत लेना है, कैसे पहचान सकते हैं? इलांटे ध्यान देने वाली योग्य बात यह है कि सावधान से सुनिए, आप इसको पहचानने के लिए सबसे पहले आप संज्ञा को देखना है। यदि हम संज्ञा को काउंट कर सकते हैं तो गिन कर सकते हैं तो इसको संख्यावाचक विशेषण के अंतर्गत लीजिए। यदि हम संज्ञाओं को काउंट नहीं कर सकते हैं इसको हम माप तौर ही कर सकते हैं वाटल मनम कोलोगलम अलांटी वाटल मीरू परिमाणवाचक तीसुकोंडी। यहाँ देखिए चावल को हम गिन सकते हैं, कपड़ा को गिन सकते हैं, कोलोगलमा काउंट चेयगलमा दूध मिठाई सब्जी जमीन लैंड ये सभी को हम मत गिन सकते हैं, इसको हम माप तौल कर सकते हैं। ये माप तौल अने वर्ड मैंने कहाँ इस्तेमाल किया है, इस माप तौल का शब्द संज्ञा टॉपिक बताते समय द्रव्यवाचक संज्ञा के बारे में बताते समय मैंने माप तौल शब्द का इस्तेमाल किया है, राइट? ओके यहाँ देखिए एक किलो चावल है, चावल को हम मत गिनते हैं ना, इसलिए परिमाण के अंतर्गत आते हैं ये संख्या परिमाणवाचक विशेषण के अंतर्गत आते हैं। सो 20 मीटर कपड़ा, 10 लीटर दूध इवनली निश्चित परिमाणवाचक के अंतर्गत आते हैं। और यह देखिए कम मिठाई परिमाणवाचक, यह निश्चित रूप से संख्या नहीं है, राइट? तो नंबर अनेक क्लियर का नंबर अनेक, लेकिन इस संख्या को हम मत गिन सकते हैं, इसको हम माप तौल ही कर सकते हैं। सो इसलिए इसको हम अनिश्चित परिमाणवाचक के अंतर्गत लिया है। अब मैं आपको और एक एग्जाम्पल्स दिखाती हूँ। यह देखिए किताब, यहाँ आपको किताब दिखाते हैं ना, कितने पिक्चर्स है, कितने किताब है, यहाँ 5 किताब है। सो किताब अनेक मैं काउंट चेयलुतुन्नाम काबट्टी दानि मुंदु वच्चिनटुवंटि नंबर मैं निश्चित संख्या के तीसुकुंटा। मछली, 3 मछली, 2 गुब्बारे, 3 पक्षी, ऐसा हमको संज्ञाओं को गिन कर सकते हैं, लेकिन परिमाणवाचक में आने वाले संज्ञाओं को हम मत गिन सकते हैं, इसको माप तौल कर नहीं सकते हैं। देखिए यहाँ बच्चा कुत्ते को पानी से धो रही है, यहाँ पानी परिमाणवाचक विषय परिमाणवाचक के अंतर्गत आते हैं क्योंकि यहाँ इन संज्ञाओं को हम नहीं गिनते हैं। पानी मान कौन छील बिल्ली दूध पी रही है, इस दूध को हम मत गिन सकते हैं। बर्फ में खेल रहे हैं, इस बर्फ को हम मत गिन सकते हैं। पट्टी, इसको भी हम मत गिन सकते हैं। ओके जो संज्ञा उसको हम मत गिन सकते हैं, इसको माप तौल कर सकते हैं, उसके आगे आने वाले शब्द उसके आगे आने वाली संख्या को हम परिमाणवाचक, निश्चित परिमाणवाचक, संख्या नहीं है तो अनिश्चित परिमाणवाचक के अंतर्गत लीजिए। जो संज्ञाओं को हम गिन कर सकते हैं इसके आगे संख्या होते हैं तो इसको निश्चित संख्या के अंतर्गत लीजिए, और इसके जो संज्ञाओं को हम गिन सकते हैं उसके आगे संख्या नहीं होते हैं तो अनिश्चित संख्यावाचक के अंतर्गत लीजिए। और एक एग्जाम्पल है, मेरे हाथ में नींबू है, राइट? लेमन्स, कितने नींबू है मेरे हाथ में, गिन करिए काउंट करिए, 1 2 3 4, 4 नींबू, 4 नींबू किसके अंतर्गत आते हैं? संख्यावाचक लो सुंदर परिमाणवाचक के अंतर्गत आते हैं। सबसे पहले आप संख्यावाचक के नोसुंदो परिमाण के नोसुंदो चूड़ेंगे, इसके बाद में देखेंगे अनिश्चित या अनिश्चित। सबसे पहले नींबू किसके अंतर्गत आते हैं? यस, संख्यावाचक के अंतर्गत आते हैं क्योंकि यह नींबू को हम काउंट कर सकते हैं, इस लेमन्स को हम काउंट कर सकते हैं, 4 नींबू। सो नींबू के आगे 4 पर्टिकुलर नंबर है, संख्या है,
इसलिए चार नींबू निश्चित संख्यावाची के अंतर्गत आते हैं। और अब मैं इस नींबू का रस निकाल कर मैं नींबू पानी बनाया। क्या आपको पसंद है नींबू पानी पीना? हाँ, मुझे भी पसंद है नींबू पानी। सो एक गिलास में डाला है। अब मैं बोलती हूँ एक गिलास नींबू पानी, तब आप बोलिए एक गिलास नींबू पानी में एक गिलास किसके अंतर्गत आते हैं? संख्यावाचक किन दीसुकुंटारा, परिमाणवाचक किन दीसुकुंटारा? यस, पानी। सबसे पहले हम संख्या को देखना है। पानी, इस पानी को हम मत गिन सकते हैं, इसको हम माप तौल कर सकते हैं। एक गिलास में है ना, एक गिलास नींबू पानी में एक हम परिमाण के अंतर्गत लेते हैं। सो एक निश्चित संख्या है ना, इसलिए निश्चित परिमाणवाचक अंतर्गत आते हैं। आशा करती हूँ कि आप सभी को संख्यावाचक और परिमाणवाचक दोनों में अंतर के बारे में अधिक जानकारी हासिल हुआ है। और इसके बारे में आप कोई डाउट्स हैं तो मुझे पूछिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगले वीडियो में मैं सार्वनामिक विशेषण के बारे में बताती हूँ। वो टॉपिक होते हैं तो विशेषण के बारे में कम्प्लीट होता है। आप चाहते हैं तो ये नोट्स लिखिए।